हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको M6 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है कि हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती तो वो सॉल्व हो जाती फोन को रिबूट करने से। अगला काम ये करना है कि आपको फोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें देखिए दोस्तों, अगर आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है। और देखिए, ये भी आपको चेक करना है कि आपका फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है स्टेटस बार में, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है तो इससे हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें जो है बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है, मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, फोन का स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग का ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, तो आपको नीचे की साइड ना थोड़ी देर में फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन शो होगा। ये देखिए, फैक्ट्री रीसेट का जो ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।